हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारे यहाँ पे हो रही थी बहुत ज़ोर से बारिश। तो मेरा मन कर रहा था पकौड़े खाने का। तो हमारे फ्रिज में थोड़े से अरबी के पत्ते थे, तो उनको मैंने चॉप कर लिया। फिर बाद में बेसन डालकर उसमें थोड़े से मसाले डाल दिए। फिर बेसन मतलब कि उसको अच्छे से घोल के मैंने तल लिए। और ये जो पकौड़े थे बहुत अच्छे लग रहे थे, मतलब सॉस के साथ तो बहुत इसका अच्छा कॉम्बिनेशन बन रहा था। आप ज़रूर ट्राई करना और आप बताना आपको ये रेसिपी कैसे लगी। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर। थैंक यू गाइज़।